असलम मैं हूँ तेवीप कश्मीरी आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तयी कश्मीरी आज मैं इस वक्त मौजूद हूँ मकबूल बाग शही चौक डडियाल में यहाँ आ जो मैं आज अचानक आया हूँ जहाँ हम लोग आपको डियाल में जो हादसा होते हैं या बुरे वाक़ होते हैं या कुछ हम तनकीद करते हैं लोगों पर करते हैं या कुछ भी करते हैं तो लेकिन हमें दूसरी दुस, तरफ ये चाहिए कि हम जब लोगों के जो दूसरा रुख है डियाल का हम वो भी आपको दिखाएँ कि डियाल में यहाँ पर नेक लोग भी रहते हैं अच्छे काम भी होते हैं ये भी लोगों को पता चलना चाहिए आप लोग जानते हैं कि इस वक्त महंगाई मुल्क सतह पर उरूज पर पहुँची हुई है जो हमारा पाकिस्तान मुल्क है इस वक्त एशिया में ये महंगाई के लिहाज से नंबर वन पे जा रहा है इस वक्त जो हमारे यहाँ पे गरीब तबका या मिडिल तबका है वो दो वक्त की रोटी खाना भी उसके लिए मुश्किल होता जा रहा है इस ऐसी सूरत हाल यहाँ पे चल रही है इधर यहाँ आप होटलों पे चले जाएँ होटल मलकान से पूछें तो वो भी यही कहते हैं कि जो यहाँ पर मज़दूर हैं या जो बैस लोग यहाँ पर अपना काम कारोबार करने के लिए आएँ वो लोग अपने पैसे जो हैं खाना खाने के पैसे नहीं दे सकते उनके ऊपर इतना बोझ पड़ा हुआ कि वो लोग घरों को पैसे भेजें या खुद खाएँ तो इस वक्त हम यहाँ पर जो मौजूद हैं आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहाँ पर एक लंगर का एहतमाम चल रहा है ठीक है उन लोगों के लिए जो लोग अपना पेट भरने के लिए पैसे लोटरों के पैसे नहीं दे सकते लेकिन यहाँ पे वो एक बेहतरीन किस्म का खाना फ्री में खा सकते हैं हम अंदर जाते हैं चलते हैं यहाँ के मुंतजमीन से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो सिस्टम है ये किस तरह ये सिस्टम चलाया जा रहा है और इस पर क्या क्या अखर्जात आ रहे हैं और क्या जो दीगर सूरत हाल है वो हम अंदर जाके जाने की कोशिश करते हैं इस वक्त मेरे साथ अंजमन सदा हक के चेयरमैन ख्वाजाफ्तार सदीक़ी साहब मौजूद हैं ये इस लंगर के मुंतज़मी में से भी हैं असल ख्वाज साहब वाले ख्वाज साहब आपने बड़ा अच्छा काम किया हुआ लोगों को ये जो भूखे हैं जो गरीब तबका है जिसको ये बड़ा आप नए काम कर रहे हैं ये आपके जहन में आया कैसे ये काम ये असल में है? असल में फ़हम साहब हैं हमारे तंजीम के मेम्बर भी हैं और वो उन्होंने अरेंज किया सबसे पहले और इसके पीछे राजा इम्तियाज़ साहब हैं चूँकि उन्होंने एक मिसाली माशा के नाम से एक लंगर कायम किया हुआ है तो उन्होंने ये मशवरा दिया था कि ये लंगर कायम करें तो ये दो नौजवान हैं ज़बैर साहब मलिक ज़ुबैर साहब और फ़ेम साहब उन्होंने स्टार्ट लिया और असल में इसकी बुनियादी वजह इस्टाट करने की ये थी कि होटलू पर लोग जाते थे खाने के लिए मज़दूर लोग उनकी दिहाड़ियाँ नहीं लगती थी तो वो पैसे नहीं दे पाते थे तो होटलों होटल वालों ने कम्प्लेनें की हमसे हमारे साथियों से कि हमें ये पैसे नहीं देते तो उनसे मालूम करने पर पता चला कि इनके पास पैसे होते ही नहीं हैं कोई पिशावर से आया हुआ है कोई मरदान से आया हुआ है कोई के पी के के लोग यहाँ बहुत आते हैं और पंजाब के सारे मज़दूर जो यहाँ काम करते हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर उनकी दिहाड़ियाँ जब नहीं लगती तो वो खाना नहीं खा सकते तो उस वजह से कम्प्लें आ रही थी तो हमने पता चलने पे ये मालूम हुआ कि इनके पास पैसे नहीं होते तो कहाँ दें तो फिर जनाब जना महंगाई इतनी बढ़ गई है कि ये लोग खुद अपने पेट भरेंगे या घर वालों को भेजेंगे वो वो तो पूरी नहीं पड़ती ना जी आठ सौ रुपया या हज़ार रुपया दिहाड़ है वो वो भी पूरे महीने में बीस दिन भी नहीं लगते और उसमें रिहायश भी है और तीन वक्त का खाना भी है तो इन ये सारा अल्लाह का निज़ाम है अल्लाह ने इन नौजवानों के दिलों में डाला और राजे इम्तियाज साहब ने सबसे बड़ी बात यही है कि उन्होंने आइडिया दिया रोजाना की बुनियादे करें।, तो करें।, करें तो ये तमाम लोगों को मैं ये पैगाम देता हूँ देखें जी जिस में ये काम होता है ना कि लोगों को मोताजों को और बूखों को और खाना मिलता है अल्लाह के नाम पर तो वो उस शहर में अल्लाह की रहमतें शामिल होती हैं आप मुझे आप जो रोजाना कर जो लंगर चल रहा है इसमें मेन्यू क्या देते हैं आप लोग इनको ये असल में दो दिन के लिए हमारा चिकन होता है और एक दिन के लिए गोश्त होता है फिर दालें और सब्जी है तो हम तो ये सोच रहे हैं कि सातों ये खदाक के मेहमान हैं सातों दिन गोश्त यहाँ और चिकन चले इन और ज़्यादा बेहतर करेंगे और सातों दिन इन शाह कोशिश करेंगे हम के यहाँ गोश्त और चिकन ही हो चूँकि देखा तो है चिकन गोश्त भी हो और उसके साथ साथ हलवा भी आप लोगों ने ये क्या है ये ये असल में ये एक हमारे राजा अमजद साहब हैं उन्होंने अपने वाले साहब का ख़त्म था तो वो उन्होंने खैरात यहाँ गरीबों को बांटी है ये नहीं किया कि घर में दी जाए खैरात और अल्ले मल्ले के सारे बेसरवत लोगों को खैरा खिलवाई जाए उन्होंने सही किया है कि आके गरीबों को सही जनवन गरीबों को आकर खैरा पेश असल जो मुस्किल असल, असल मुस्तकिन तक ये खैरात पहुँची है तो और लोगों को भी हम कहते हैं कि आप घर में खत्म ना करें खत्म यहाँ लेकर आए और लोगों को यहाँ खाना खिलाएं अगर कोई लोग आप लोगों के साथ तान करना चाहें या कोई बाहर इंग्लैंड से लोग देख रहे हैं वो आपके साथन करना चाहें वो किस तरीके से ज़्यादा आपके साथ कर सकते वो जी यही तरीका है ना कि इंग्लैंड से अगर कोई करना चाहता है तो वो सीधे पैसे हमें भेजे माली मदद करें राजा सरफराज साहब इसके सरबरा हैं वो उनके पैसा सारा उनके पास इकट्ठा होता है तो यही तरीका है कि वो उनके नाम भेजें मेरे नाम भेज दें हम निकाल कर देंगे देंगे ऐसा कर देता हूँ आपका जो नंबर है आपको राजा सरफराज साहब का नंबर मैं दे देता हूँ वो लोग जो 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 लोग इस कार खैर में हिस्सा लेना चाहते हैं मैं स्क्रीन पर आपके सामने नंबर आ रहे हैं आप इन नंबर पर रब्ता कर लें और इस जो कार खैर है उसमें ज़रूर हिस्सा लें ये एक नेक काम है यहाँ पर जो लोग हैं ये ज़्यादातर जो है वो गरीब लोग हैं बाहर से आए हुए गरीब लोग हैं ये अगर इनके पास पैसे नहीं होते तो ये लोग रात को भूखे सो जाते हैं लेकिन अगर आप लोग चंद रुपये भी देंगे तो किसी गरीब का जो है पेट भर जाएगा ये सबसे सब बड़ा सदका जा रही है बिल्कुल और इसको हम तीन वक्तों पर ले जाना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि जमान चौक में भी एक इस तरह का लंगर चौक में लाजमी है क्योंकि तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी तादाद है वहाँ भी बहुत बड़ी तादाद है वहाँ भी हम चाहते हैं कि एक लंगर का वहाँ भी बंदोबस्त किया जाए और बहुत जल्द इन वहाँ भी हम स्टार्ट करेंगे अला खैर करें तो ठीक है सर बहुत बहुत शुक्रिया इस वक्त मेरे साथ अंदर हिल की जो एक अज़ीम शख्सियत हाजी शेर आलम साहब मेरे साथ मौजूद हैं अस्सलाम वालेकुम हाई साहब वालेकुम सलाम वाले वरह वा हाजी साहब यहाँ पे एक लंगर का एहतमाम चल रहा है यहाँ पे गरीब लोग हैं जो गुरबा हैं या जो दिगर मिडल तबका है आजकल महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है कि जो यहाँ पे काम किया जा रहा है ये कैसा काम है ए, मेरे ख्याल में ये काम इस तरह का है कि कोई भूखा नहीं सो सोएगा डियाल में जिन लोगों के पास कुछ नहीं है वो खाने के लिए यहाँ पर आए ये मोहम्मदी लंगर चल रहा है इसमें बरकत ही बरकत है ये ज़रूर लाजमी होना चाहिए मैं तो यह तजवीज़ दूँगा कि अह डाल के लोग जो घरों में ख़त्म को लाते हैं ना माँ बाप बहन भाई दूसरा दूसरे ख़त्म होते वाले तो लो, अमीर लोगों को दावत दे, दे देते हैं आओ खाओ लोगों को खुश करने के लिए उससे बेहतर यह है कि इस लंगर में वो पैसा डाल दें यहाँ पर आकर दें तो वो अपने माई बाप जिसके लिए स्वाब के लिए वो काम वो गर्भवर करते हैं वो यहाँ पर आकर करें तो ये और ज़्यादा सुवाब ज़्यादा मिलेगा क्योंकि भूखे को रोटी मिल जाएगी और उनको स्वाब का स्वाब भी मिल जाएगा निायत ही अच्छा तरीका है और ये इसको जारी रखना चाहिए जहाँ तक हो सके असल मुस्तक ये लोग हैं ना कि हमारे जो अरबु खरबू के जो मालकान हैं उनको ख़त्मों पर बुला के जो हम अपनी नाक और सर ऊँचा करने के लिए उन्हें बुला लेते हैं इन लोगों को हम भूल जाते हैं और ये रात को बेचारे जो भूखे सोते हैं ये लोग जो हैं अक्सर जो इनमें लोग हैं ये जो है बैरून जो है पाकिस्तान से आए हुए हैं कर आपने यहाँ पर मेहनत मजदूरी करते हैं आप होटलों पर चले जाएँ उनका भी मालकान जो है वो कहते हैं कि ये लोग जब पैसे खाना खा लेते हैं उनके पास देने के लिए पैसे नहीं होते ये लोग अपना पेट भरें या घर वालों का पेट भरें इस पर आप आवाम के जो दीगर लोग हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे कि इस तरह के जो लंगर हैं वो डियाल के दीगर इलाकों में भी होने चाहिए असल में ये एक रस्म रिवाज बन चुका है ख़त्मों वाला ये शादियों वाला मैं तोी तौर पर इन चीज़ों से नफरत करता हूँ मैं तो इनकी पसंद नहीं करता हूँ असल बात यह कि ये ख़त्म यहाँ होना चाहिए ऐसे गरीब लोगों के यहाँ होना चाहिए आकर ताकि ये लोग खाएँ भी और दुआ भी दें ये ये ज़्यादा कबूलीत के दर्जे तक पहुँचता है इस तरह के जो होना चाहिए तो ये डड़ियाल में आया मैं तो ये समझता हूँ कि अगर ये दूसरे जगहों पर मिसाल कठाड़ या सियाख इस तरह के और इलाकों में भी अगर हो तो वहाँ भी जो गरीब लोग हैं वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारा किसी को और तोफ़ी दे ऐसी जगह पर शुरू करें इन ये, ये कुछ देखा कि डड़ियाल में ये हो रहा है हम अपने इलाके में हुए ताकि गरीब रात को भूखा कोई न से लोगों की मजबूरियाँ बनी ये तो मैं जानता हूँ लोग आते रहते मेरे पास बातें होती रहती हैं तो वह बहरहाल है कि ये नहायत ही अच्छी एक चीज़ है और ये दूसरे डड़ियाल के दूसरे इलाकों में इस तरह का लंगर होना चाहिए तीन चार जगहों पर ये आपने कुछ लोगों की बातें भी सुनी है जो यहाँ पे मुंतजमिन से थे उनका भी यही कहना है कि आप लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हिस्सा लें इस कार खैर में हिस्सा लें ताकि कोई भी भूखा डडियाल में कम अज़ कम कोई भूखा ना रात को सोए तो ये आपने यहाँ पे देखा है यहाँ पे बड़ा बेहतरीन किस्म का सालन पका हुआ था गोश्त का सालन था और उसके साथ रोटियाँ थी रोटियों के साथ जो इन लोगों को लिए यहाँ पे हलवे का भी इंतज़ाम किया गया था क्योंकि आप लोग जानते हैं आजकल सर्दी का मौसम है तो खाने के साथ हलवा भी जो है वो बेहतरीन किस्म का आइटम यहाँ पर उन्होंने पेश किया है तो इसी तरह इनका कहना है कि अगर लोग जो है वो कार खैर में इसी तरह हिस्सा लेते रहें जो डियाल के या बैरून मुल्क जो लोग हैं वो अगर इसी तरह कार में हिस्सा लेते रहें तो डियाल के दीर इलाका जात में भी वो इसी तरह के जो दस्तर खान हैं वो लगा सकते हैं इसके लिए जो साइब सरवत लोग हैं उनकी मदद की जरूरत होगी अब मुझे तो इजाज़त आप सकती में नई वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़